खांसी का रोग ठीक करने के लिए सुबह के अमृत वेले में अगर आप प्राण मुद्रा के साथ बैठते हैं, यह ज़्यादा लाभ करती है। प्राण मुद्रा यानी अपने थंब के ऊपर के पोर से रिंग फिंगर और लिटिल फिंगर के ऊपर के पोर से लगाएं, 2 उंगली सीधी रहेगी। ये दोनों हाथों से लगाएं और भास्त्रिका प्राणायाम करिए, यानी लंबी सांस लेना और छोड़ना। इस अभ्यास को आप 10 मिनट सुबह के अमृत वेले में करिए और साथ में उज्जाई प्राणायाम यानी गले से आवाज निकालना, इस क्रिया को भी आप 10 बार 15 बार कीजिए। इससे खांसी का रोग जल्द ठीक होती है। खांसी ज़्यादा होने पर जो गले में जो कफ जम जाती है, इसे बाहर निकालने के लिए आप गाय के घी में थोड़ी सी अदरक का टुकड़ा डालकर आप इसे अच्छी तरह से गर्म कर लें और रात को सोते समय आप 1 चम्मच लेते हैं तो इससे गले का कफ जल्द निकलती है। बच्चे को कफ निकालने के लिए आप गाय के घी हल्का गर्म करके आप उसके छाती पर मालिश कर सकते हैं। इससे गले का कफ जल्द निकलती है। खांसी होने पर गर्म पानी में अदरक, तुलसी और काली मिर्च डालकर काढ़ा सुबह शाम लीजिए। रात में सोते समय दूध में हल्दी डालकर सेवन कीजिए, यह अच्छा फायदा करता है। चिकनाई वाला पदार्थ न खाएं, गर्म पानी का सेवन ज़्यादा कीजिए। खांसी के लिए जो हमारे हाथों में जो जादुई पॉइंट है, वह हमारे ये थंब के नीचे पहला पॉइंट है, थ्रोट का पॉइंट। आप इस जगह पर आप इसका मसाज दोनों हाथों में कीजिए और साथ में इसी के ये जो थंब के नीचे जो थायराइड का पॉइंट होता है, इसे भी आप दोनों हाथों में मसाज दीजिए। साथ में ये मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर के नीचे जो लंग्स का मेन पॉइंट होता है, इसे भी आप दोनों हाथों में अच्छी तरह से मसाज दीजिए। और चौथा जो पॉइंट है वो हमारे ये कंधे के सामने जो छाती के दोनों तरफ अपनी अंगुली से दोनों तरफ सुबह और शाम इसका मसाज देने से खांसी का रोग जल्द ठीक होता है। यानी खांसी का रोग किसी प्रकार के संक्रमण और श्वास क्रिया में त्रुटि आने पर शरीर खांसी के जरिए अपनी अस्वस्थता प्रकट करता है और इसके प्रतिकार करने के लिए हमें संकेत देता है। इसे हम एक्यूप्रेशर विधि द्वारा और योग क्रिया द्वारा हम ठीक कर सकते हैं।